4. फ्रिज ऑर्गेनाइजिंग हैक। फ्रिज को ऑर्गेनाइज रखना बहुत ज़रूरी है, वरना स्मेल और मेस बहुत जल्दी हो जाता है। मैं ये टिप्स फॉलो करती हूँ। वेजिटेबल्स को जिपलॉक बैग्स में, फ्रूट्स को ओपन बास्केट में, लेफ्टओवर्स को एक क्लियर ट्रांसपेरेंट बॉक्स में, वाटर बॉटल्स को एक ट्रे में अरेंज। फ्रिज मैट्स यूज़ करो, क्लीनिंग फास्ट हो जाती है। वीकली रूटीन, एक्सपायर्ड आइटम्स चेक करो और फ्रिज को 5 मिनट वाइप कर लो।